अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं बशीर अकरम ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मैं हूं बशीर अकरम। आज की इस वीडियो में हम इस 22 इंच की लोकल मार्केट मेड एलसीडी को देखेंगे। कस्टमर की तरफ से आई है और उसके मुताबिक इसमें आवाज़ नहीं आ रही है और मैंने भी इसको चेक किया है। इसमें आवाज़ बिल्कुल नहीं है, लेकिन पिक्चर वगैरह तस्वीर जो है ओके है। तो दोस्तों चलते हैं, पहले आपको मैं इसकी बैक साइड भी दिखाता हूँ और इसके फॉल्ट को दूर करेंगे बाद में, और बड़ी तफसील से इस पर बात भी होगी। तो दोस्तों ये बैक साइड है इसकी। ये आपको सामने दो स्पीकर नज़र आ रहे हैं, एक ये है और एक ये हुक है और एक ये स्पीकर है। तो अब मैंने इसके पेच वगैरह जो हैं ये सब खोल दिए हैं। अब इसको मैं सीधा करके तो आपको इसका सर्किट वगैरह जो है इसके अंदर जो है वो भी दिखाता हूँ। तो चलते हैं, ये देखें यहाँ ये एलपी लगाकर इसकी जो है लाइट फिक्स कर दी गई है, इसलिए इसको तो यहीं रहने देंगे। जबकि इसकी जो स्क्रीन है वो मैं खोलकर इसको साइड में कर देता हूँ ताकि आज़ादाना काम कर सकें हम। ये मैंने स्क्रीन उठा दी है। ये नीचे देखें, अंदर कम्बो सर्किट बना हुआ है, यानी इसकी सप्लाई भी है और बैकलाइट कार्ड ये देखें, बैकलाइट कार्ड भी है। तो ये दोनों स्पीकर आप देख रहे हैं अंदर की साइड से लगे हुए हैं। ये इसका जो है बैकलाइट कार्ड है। तो ये इसका जो है यूनिवर्सल बोर्ड है। तो दोस्तों स्क्रीन का जो नंबर है ये भी आप देख लें, LM220 है, यानी इसके 22 इंच की ये पैनल है। यहाँ देखें, मैं आपको और करीब से दिखाता हूँ। ये देखें LM220WE1। तो दोस्तों ये 22 इंच की है। ये इसका कम्बो सर्किट है। सर्किट वगैरह सब चेक करेंगे अभी हम। पहले स्क्रीन को आज़ाद कर लेते हैं ताकि बोर्ड पर जो काम करना है हमें वो आसानी से हो सके। तो मैंने स्क्रीन के तमाम जैक जो हैं ये अलग कर दिए हैं। इस तरह स्क्रीन अब आज़ाद है। इसको दोस्तों साइड में कर लेना ज़्यादा बेहतर है। ये इसके जो देखें दोनों कैपेसिटर जो हैं फूले हुए हैं। शायद ये स्पीकर वगैरह शॉर्ट हों, क्योंकि ये दोनों स्पीकर पर ही लगे हुए हैं, सीरियल में लगे होते हैं। तो अगर स्पीकर शॉर्ट हो जाएं तो तब भी ये फट जाते हैं और शायद करंट वगैरह का भी कोई मसला हो। अभी फ़िलहाल कुछ नहीं कहा जा सकता। मैंने इसको सप्लाई दी है। अब सबसे पहले हम इसके वोल्ट चेक करते हैं, क्या जो सर्किट बोर्ड है, सप्लाई बोर्ड है, उससे इसको वोल्टेज ठीक मिल रहे हैं। और जब हम तसल्ली हो जाए तो फिर हम इसको स्टैंड बाई से रिलीज़ करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं इसके जो हैं 12 वोल्ट जो इसको मिल रहे हैं कार्ड को, उनकी तरफ जाते हैं, आपको वो दिखाता हूँ। और फिर जो है इसके वोल्टेज वगैरह जो है वो तसल्ली कर लें, फिर हम इसको स्टैंड बाई से ऑन करेंगे। तो ये देखें रेड लाइट जो है ये फ्लैशिंग कर रही है। और यहाँ इसके वोल्टेज भी चेक कर लेते हैं। मीटर ऑफ हो गया, ऑटो ऑफ है तो ऑफ हो गया। इसको मैंने ऑन कर दिया, डीसी रेंज पर रख दिया। ये 13 वोल्ट जो हैं बिल्कुल दुरुस्त हैं। जो इसकी सप्लाई आ रही है यूनिवर्सल बोर्ड को वो 12 वोल्ट ही दिए जाते हैं। तो 13 वोल्ट ठीक हैं, तकरीबन ओके हैं। अब इसके हम 5 वोल्ट जो हैं वो भी चेक करते हैं।
जो कि सिस्टम को जाता है, जिससे स्टैंड बाई रिलीज़ होता है। वो 5 वोल्ट भी हम चेक कर लेते हैं। ज़रा थोड़ी सी मुश्किल हो रही है क्योंकि एक हाथ में मोबाइल से वीडियो बना रहा हूँ और दूसरे हाथ से आपको चेक करा रहा हूँ। यहाँ देखें, ये 5 वोल्ट हैं, ये भी दुरुस्त हैं। तो दोस्तों सप्लाई जो है सर्किट की वो तो ओके है। अब हम तसल्ली से इसको चेक करेंगे। ये पहले जो है इसको हम बाहर निकाल के मैं इसकी जगह नए कैपेसिटर लगाता हूँ और फिर हम इसको स्टैंड बाई से रिलीज़ करके देखेंगे कि क्या आईसी जो है साउंड वाली वो भी ठीक है या वो ख़राब हो चुकी है। वो भी आपको तरीका बताता हूँ कि किस तरीके से ये हम चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ देखें कि आईसी को 12 वोल्ट मिल रहे हैं कि नहीं। ये देखें 12 वोल्ट जो है यहाँ सप्लाई पहुँच रही है। तो यहाँ तक सप्लाई पहुँच रही है। ये सामने जो लगी हुई आईसी है ये साउंड आईसी है और ये 2 कैपेसिटर हैं। इसको मैं बाहर निकाल कर आपको दिखाता हूँ। ये देखें, मैंने दोनों कैपेसिटर जो हैं ये बाहर निकाल दिए हैं। ये फटे हुए हैं और साथ में ये जो है सेम वैल्यू के यानी 220 यूएफ और 16 वोल्ट के कैपेसिटर यहाँ दोनों लगे हुए थे और सेम वैल्यू के मेरे पास हैं मौजूद। और मैंने वो ये आपको दिखा रहा हूँ। ये देखें 220 यूएफ और 16 वोल्ट के कैपेसिटर हैं दोनों। ये दोनों अब इनकी जगह लगा देता हूँ, लेकिन पहले यहाँ भी आपको बताता हूँ कि ये किस तरीके से लगाने हैं। यहाँ एक तरफ देखें निशान सा हैं वाइट कलर में, ज़्यादा हाफ हाफ किया हुआ है। जिधर निशान नहीं है वो प्लस साइड है और जिधर निशान लगे हुए हैं वो माइनस साइड है। ये अक्सर ऐसे ही निशान दिए जाते हैं कैपेसिटर के लिए। ये दोनों मैंने देखे लगा दिए हैं। जिधर निशान थे उधर माइनस लगाया और जिधर निशान नहीं थे उधर इसका प्लस पॉइंट जो है यानी पिन जो है इसकी ये लगा दिया। तो दोस्तों ये सीरियल में कैपेसिटर दोनों लगे होते हैं जो कि ये स्पीकरों के जैक के थ्रू स्पीकरों तक जो है सिग्नल जो है साउंड सिग्नल वो जाते हैं। तो यकीनन यहाँ पर ये बात यकीन थी कही जा सकती है कि स्पीकरों की वजह से ये जो हैं ये कैपेसिटर फटे हैं, ना कि सप्लाई की वजह से। मैंने इसको देखें रिलीज़ कर दिया है। अब इसकी ग्राम देखते हैं। अगर ग्राम ठीक आ रही होगी तो फिर आईसी ओके होगी और अगर ग्राम नहीं आ रही तो फिर इसकी आईसी भी तब्दील करके देख लेते हैं। तो ये देखें ज़रा, मैं आपको इसकी आवाज़ भी सुनाता हूँ। दोस्तों आपने देखा कि ग्राम बहुत अच्छी और बेहतरीन आ रही है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारी आईसी जो है वो बिल्कुल ठीक है। फिर देखें ज़रा यहाँ, ये फिर मैं आपको ये देखें ग्राम आ रही है, अच्छी खासी आ रही है। तो अब हम इसको जो है वो फिट करते हैं कार्ड को और फिर दोबारा इसको जो है ऑन करते हैं। तो दोस्तों मैंने ये एलसीडी जो है फिट करके दिखा रहा हूँ आपको और इसकी आवाज़ भी आपको थोड़ी सी सुनाता हूँ। मैं तुम्हें यहाँ से एक कदम उठाने नहीं दूंगी शहीद, समझ आई तुम्हें? दोस्तों अपनी दुआओं में याद रखिएगा और अपने चैनल का ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।